ढोल नगाड़े बज रहे थे। भारी संख्या में लोगों की भीड़ भी मौजूद थी। कैमरे उस मंच पर लगे थे जिसमें मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बैठे थे, लेकिन इन सब के बीच भी सीएम के बगल में बैठे विधायक जी सो गए। सिक्योरिटी ने उन्हें देखकर फौरन कान में कहा, उठ जाइए। इतना सुनते ही सावधान हो गए और उनकी नींद फुर्र हो गई। इसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल चित्रकूट में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जिस वक्त ढोल नगाड़ों के बीच बच्चों के प्रस्तुत लोक नृत्य का लुत्फ ले रहे थे, उसी वक्त उनके बगल में बैठे चित्रकूट विधायक सुरेंद्र सिंह गहरवार गहरी नींद ले रहे थे। मीडिया के कैमरे की हरकत को देखकर सीएम सिक्योरिटी ने विधायक के कान में जाकर कहा, उठ जाइए। तब जाकर वह तत्काल सावधान की मुद्रा में आ गए और नींद से उठने के बाद पूरे कार्यक्रम का लुत्फ उठाया। बहरहाल यह पूरा वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।